कैसे खर का आवाज़ आ रहा है, देखिए खर का आवाज़ आ रहा है। तो इसे खोलते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। उसे खोलने के लिए पहले देखिए ये दोनों लॉक खोलेंगे। देखिए ब्रश को खोल दिए हैं, प्लेट भी खोल दिए हैं। ये देखिए एक्सल खोलेंगे और देखिए ये जो है कट के कैसे प्लेन हो गया है। तो हम न्यू एक्सल लगाएंगे। देखिए ये इसमें इस तरीके से देखिए घाट बना हुआ रहता है जैसे है, और इसमें न्यू एक्सल आपको दिखाएंगे कि वो किस तरीके का। जो देख सकते हैं ये बेरिंग में आवाज़ है, हल्का हल्का फंसता है ये, इसीलिए इसको भी चेंज कर देंगे। और ये देखिए एक्सल में ये किस तरीके घाट रहता है, और ये वाला देखिए ये दोनों में कितना फ़र्क है। ये देखिए ये बिल्कुल प्लेन जैसा है, ये देखिए यहाँ पे, और इसमें देखिए घाट बना हुआ है। और अभी आपको चला के भी दिखाएंगे, देखिए किस तरीके का आवाज़ करता है इसमें दोनों को अंदर डाल के। देखिए इसको लगा के अभी एक्सीलेटर देने को बोलेंगे, दो एक्सीलेटर तरीके का आवाज़ कर रहा है। इसको देखिए लगाने के बाद कैसा आवाज़ है। रुक गया। इसमें देखिए 18.5 का एक्सल लगता है, कोई में ज़्यादातर में इसे 17.5 का ही लगता है, लेकिन मयूरी जो गाड़ी है इसमें 18.5 का भी एक्सल लगता है। तो ये देख सकते हैं, एक्सल लगा के भी आपको दिखाते हैं। दीजिए एक्सीलेटर दीजिए। तो देखिए अब किस तरीके से ये चल रहा है, और इसमें एक्सल का ही प्रॉब्लम था, एक्सल हमने चेंज कर दिया है और इसे फिटिंग करके आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं हमारा गाड़ी रेडी हो चुका है। वीडियो में नेक्स्ट